कैपिबारा। ये भाई साहब बिल्कुल चीज इंसान। इन भाई साहब के बाजू में बम फटा तो भी बम फटा। आज खाने में क्या बना? इन भाई साहब को तो डर का डी पता नहीं। ये भाई साहब कभी जाके मगरमच्छ की दिन में जाके सो जाते हैं, कभी कभी तो ये शेर के साथ अंतरिक्ष होते हुए देखेंगे। और चौंकाने वाली बात यह है कि हमारे चूहे राजा के चचेरे भाई मतलब कैपिबारा। ऐसे ही फैक्ट के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो। और आप भी कैपिबारा के जैसे ज़िंदगी जीना चाहते हो तो भाई कमेंट में ज़रूर बताना। और तो भाई बाय।